क्या आपने कभी उस परिंदे को देखा है जिसका जिक्र अल्लाह ने कुरान में भी किया है? उसका नाम है यूरेशियन हूपो या हुदहुद परिंदा। इसकी सबसे अजीब और खूबसूरत बात यह है कि इसके सिर पर ताज जैसी प्यारी कलगी होती है। ये छोटे छोटे कीड़े और जमीन के अंदर छिपे हुए कीट ढूंढ कर खाता है। हैरानी की बात यह है कि हुदहुद अपनी लंबी और नुकीली चोंच से मिट्टी खोद कर अंदर छिपे कीड़े पकड़ लेता है। ये परिंदा बहुत वफादार माना जाता है और अक्सर एक ही जगह सालों तक घोंसला बनाकर रहता है। कुरान की सूरह अन-नम्ल में भी हजरत सुलेमान और हुदहुद का वाकया आता है। यानी ये कोई मामूली परिंदा नहीं बल्कि अल्लाह की कुदरत की एक निशानी।